तंटी रे कफ जमी करी रहिबा, शरीर रे अत्यधिक कफ तयारी हेबा बा छाती रे कफ जमी करी रहिबा जदि एही परी समस्या रहुची तासह बारंबार थंडा कफ श्वासर समस्या रहुची तेबे हरिडा एथिरे लाभप्रद देइथाय। हरिडा चूर्ण जेकोनोसी भी आयुर्वेदिक शॉप रे मिलि जिवो। प्रत्येक दिन हरिडा चूर्ण 3 रु 5 ग्राम सकाळे और संध्या रे खाली पेट रे व्यवहार करंतु। एहा शरीर रे सुखी जाइथिबा कफ को तरल करी बाहर को बाहर करिबारे सहाय्य करी। जदि कफ सह श्वासर समस्या रहुची तेबे हरिडा और सुंठी को भलो भाबे मिसाई चूर्ण प्रस्तुत करी प्रत्येक दिन 3 रु 5 ग्राम सकाळे और संध्या रे खाली पेट रे व्यवहार करंतु। एहा थंडा कफ खास श्वास परी समस्या को ठीक करिबारे सहाय्य करी। एही चूर्ण व्यवहार करिबा समय रे गरम पानी किंबा महुर व्यवहार जदि करिवे तेबे फलाफल अत्यंत शीघ्र मिलिबो।